सिरमौर जिला के संगड़ा में हमीरपुर से पहुंचे एक साधु को प्रशासन ने क्वारंटीन सेंटर भेज दिया है। 50 वर्षीय संजय नाम का यह साधु सड़क के किनारे लेटा हुआ था। उसे खांसी व जुकाम की भी शिकायत है। स्थानीय वकील कपिल भारद्वाज ने साधु के बारे में पुलिस को सूचना दी। साधु चूड़धार जाना चाहता था और पंचकुला व मोरनी से संगड़ा पहुंचा था। एसडीएम संगड़ा राहुल कुमार ने बताया कि साधु को संस्थागत क्वारंटीन सेंटर में रखा गया है। हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए संगड़ा से जय प्रकाश।